दोस्तों ये मल्टीमीटर को हम 20 पे सेट करेंगे, फिर इसको चेक करेंगे इसकी बोर्ड में क्या वैल्यू आ रही है। मैं चेक कर पा रहा हूँ, लेकिन देखिए दोस्तों, उसमें 3.45 वैल्यू आ रही है, 3.456। मैं यहाँ भी चेक कर रहा हूँ, देख रहा हूँ कि कम वैल्यू आ रही है, जिस कारण हमारा फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा है। ये मल्टीपोर्ट है। अब मैं एक बार रीसेट भी चेक करूँगा कि वैल्यू बढ़ रही है नहीं बढ़ रही। देखिए दोस्तों, थोड़ी बहुत बढ़ रही है, ज़्यादा नहीं बढ़ पा रही। अगर मैं रीसेट भी चेक कर रहा हूँ तो भी वैल्यू नहीं बढ़ पा। दोस्तों ये सप्लाई बोर्ड है, इसे मैं साफ़ कर लेता हूँ क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट जमी हुई है, जिसकी वजह से मुझे कंपोनेंट भी ढंग से नहीं दिख रहे। इसे मैं ढंग से क्लीन कर लेता हूँ ताकि मैं आसानी से आपको चेक करके बता सकूँ स्टेप बाय स्टेप कि इसमें क्या फॉल्ट है और कहाँ से फॉल्ट आता है। दोस्तों मैंने इसे बजर पॉइंट पे कर लिया है। इसका मैं फ्यूज चेक करता हूँ। इसका मुझे फ्यूज ओके लग रहा है क्योंकि बीप साउंड आ रहा है। अब मैं इसका डायोड चेक कर रहा हूँ तो डायोड भी ठीक है, एक साइड से वैल्यू आ रही है और दूसरी साइड से नहीं आ रही। हमारा डायोड भी ओके है इस कंडीशन में। ये दोस्तों मैं फिर डायोड चेक कर रहा हूँ, मुझे यहाँ भी डायोड ठीक ही लग रहा है, मुझे कोई दिक्कत नहीं लग रही इसमें, जैसे कि मैं चेक कर पा रहा हूँ। अब मैं रीसेट पे आ जाते हैं, एक बार रीसेट चेक कर रहा हूँ। रीसेट भी ओके दिखा रहा है, बट ये ओके है नहीं है जिस कंडीशन में दिखा रहा है, क्योंकि इसकी वैल्यू एक बार हम इसे देखिए दोस्तों, इसकी वैल्यू चेक करें, कम आ रही है। मैं से लाइनर से चेक कर रहा हूँ तो इसकी वैल्यू देखिए दोस्तों बढ़ रही है, यानी हमारा ये रीसेट ख़राब है। इसी की वजह से हमारी वैल्यू ड्रॉप हो रही थी। ये दोस्तों हमारा रीसेट भी 5 रुपये में आता है, मात्र 5 से 10 रुपये में दोस्तों ये आ जाता है। दोस्तों अब मैं इसे बंद कर दूंगा ताकि मैं बंद करके इसका पार्ट्स जो है रीसेट मैं उसे रिप्लेस कर सकूं। अगर दोस्तों मेरा चैनल आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे और कमेंट करना ना भूलें। दोस्तों मैं यही कहूँगा कि जो भी मैं वीडियो बनाऊँगा मैं आपको पूरी बनाऊंगा ताकि मैं आपको छोटे से छोटा फॉल्ट दिखा सकूं कि मैं क्या कर रहा हूं उसमें। अब दोस्तों मैं इसे ड्राई सोल्ड कर रहा हूं ताकि मैं इसे निकाल सकूं। इसका मैं ड्राई सोल्ड इसीलिए करा है ताकि यार आसानी से निकल जाए।
देखिए दोस्तों, मैंने ये निकाल दिया है। ये रीसेट्स दोस्तों आपको मार्केट में 5 से 10 रुपये में मिल जाएगा। ये मैं दूसरा रीसेट इसमें लगाऊंगा ताकि ये मेरा सप्लाई बोर्ड चार्जिंग मशीन ठीक हो जाए। ये दोस्तों मुझे लग रहा है इसी की वजह से ड्रॉप हो रही थी। अब मैं से लगाने के बाद एक बार फिर से चेक करना चाहूँगा। दोस्तों देखो, मैंने लगा दिया है इसे। एक बार इस पे ड्राई सोल्ड मार देता हूँ ताकि इसके टाँके ढंग से लग जाए, ताकि ये हिले डुले ना। हो गया है दोस्तों। अब मैं इसे एक बार फिर से चेक करना चाहूँगा।